लोग देख सकते हो कि पानी बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है और हम आपको रोज़ नया अपडेट देते रहते हैं कि मिनी गोवा में कैसा पानी आ चुका है, अभी क्या हिसाब किताब है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि पानी कहाँ तक बढ़ चुका है। अभी ये सारा पानी आ चुका गाइस, आप देख सकते हो अच्छी तरह पूरा ही, मतलब कि कभी हुआ ही नहीं कि यहाँ तक पानी आ चुके, पर इस बार तो कुछ ज़्यादा ही हो चुका भाई। देख सकते हो आप कितना पानी आ चुका है, रोड तक गाइस पानी आ चुका है कि हद ही नहीं है कोई निकलने की। बाकी आप लोग देख सकते हो कितना पानी आ चुका है यहाँ पे।